हे गाइस, मेरा में नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A31 एंड A33 के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट कर यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सिंपली करेगा सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे पाएगा देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जी बोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है फ्रीक्वेंसीज वाला, तो आप क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अगर आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस टाइप से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।